तो भाई लोग आपका फिर से स्वागत करते हुए चैनल डार्क थीम गेमिंग पर। आज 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 हम फिर से आ गए यहाँ पर हिडिंग प्लेसेस दिखाने के लिए। तो सबसे पहले ये हिडिंग प्लेसेस यहाँ पर है रिवर साइड के। यहाँ पर इस डैम पर चलते हैं। तो भाई लोग इस ट्रिक को आपको थोड़ा ध्यान से आजमाना पड़ेगा। अगर आप थोड़ी सी मिस्टेक करोगे तो आप यहाँ से किल हो सकते हो। तो उसके लिए सबसे पहले आपको इधर बैठ जाना है। बैठने के बाद आपको इधर जंप करना है। इधर जंप करने के बाद भाई लोग देख सकते हैं, ध्यान से थोड़ा इधर जंप करना है। तो यहाँ पर थोड़ी बहुत ही आपकी एचपी कम होगी। तो यहाँ पर ज़्यादातर जोन बनता है, तो आप यहाँ पर बैठकर कैंपिंग कर सकते हो। तो यहाँ का सीन भी अच्छा खासा दिख जाता है। अगर आपको बाहर जाना है तो करना ऐसा होगा कि इधर से ऐसे जंप मारना है या इधर जाकर चले जाना है। तो आप देख सकते हैं ये कितनी अच्छी ट्रिक है। तो चलते हैं यहाँ से नेक्स्ट हिडन प्लेस पर। तो भाई लोग हमारी सेकंड प्लेस है यहाँ पर इधर बुलबाई के पास। तो देख सकते हैं आप इधर बुलबाई, यहाँ पर अधिक बार जोन बनता है। और अगर आपकी हेल्थ कम है तो मैं आपको बताता हूँ कि आप सर्वाइव अंदर कर सकते हैं। तो आप सबसे पहले आपको इस घर के अंदर जाना पड़ेगा। तो आप इधर बैठ जाइए। तो देख सकते हैं आप सारी तरफ से प्रोटेक्ट हो गए, पर आपको इस साइड से बंदा मार पाएगा तो किसी को भी नहीं लगेगा पता। आप आसानी से किसी को भी एनिमी को किल कर सकते हैं। तो भाई लोग तो हम चलते हैं फिर से एक सेकंड प्लेस के पास। सेकंड प्लेस भी हिडन यहीं पर है, आपको ज़्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं। सेकंड हिडन प्लेस के लिए तो आप देख सकते हैं इधर हमारे सामने एनिमी है, तो हम थोड़ा हट जाते हैं। हमारा सेकंड प्लेस है इधर। अगर हम इधर पड़ेंगे तो हमारा किसी को कुछ नहीं पता लगेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर थर्ड प्लेस। तो भाई लोगों हमारी फोर्थ प्लेस है यहाँ पर क्लॉक टावर के पास। क्लॉक टावर है, हम इस टावर के अंदर जाएंगे। इस टावर के अंदर के जाने के लिए आपको अपने बंदे को भगाने पे रख देना है। भगाने के फिर रखने के बाद आपको अपना मोबाइल डेटा ऑफ कर देना है। मोबाइल डेटा ऑफ करने के बाद जब आपका रेड सिग्नल हो जाएगा तो मैं आपको बताता हूँ कि आपने आगे करना कैसा है। रेड सिग्नल होने के बाद आपको इधर से होकर भागना है। भागने के बाद आपको उधर सामने पानी में जाना है। जितना जल्दी हो सके हम जाते हैं, कभी हमारा सिग्नल लॉस्ट ना हो जाए तो हमारी गेम बैक भी हो सकती है। तो आपको पानी में जाना है। पानी में आपको तैरने के बाद थोड़ा सा तैर लेना है। तैरने के बाद आपको पीछे चले जाना है। पीछे पानी में एक बार डुबकी मारने के बाद आपको करना ऐसा हो गया आगे बढ़कर पंच करना है। पंच करते हुए आपको अपना मोबाइल डेटा ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद आपको फिर से आगे पंच करना है। अपने बंदे को आगे करते हुए पंच करना है। सिग्नल आएगा तो आप क्लॉक टावर के अंदर पहुंच जाएंगे। तो देख सकते हैं मैं इसके अंदर आ चुका हूं। तो इधर कोई एनिमी आ गया है। देख सकते हैं एनिमी कैसे कर रहा है कि बाहर आ तू। एनिमी मेरे काहे को नहीं। तो देख सकते हैं जैसा कि मैंने इस एनिमी को यहाँ से मारने की कोशिश की तो मुझे यहाँ पे एलिमिनेट कर दिया है। तो भाई लोग कभी भी इस हिडन प्लेस पर छिपने के बाद
आप किसी भी एनिमी को मत किल करना, वरना आप भी मेरी तरह एलिमिनेट कर दिए जाओगे। तो चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट हिडन प्लेस के साथ। तो भाई लोग हमारी सेकंड प्लेस, 5th प्लेस है यहाँ पर क्लॉक टावर पर। तो उसके लिए सबसे पहले आपको इधर जाना है। बॉक्स पे जाने के बाद आपको नीचे लेट जाना है। तो इस बॉक्स पे जाने के बाद आपको लेट जाना है। लेट जाने के बाद आपको अपना मोबाइल डेटा ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद जब आपका रेड सिग्नल हो जाएगा तो आपको यहां से उठकर भाग लेना है। भाई लोग तो आपको भागते भागते इधर आ जाना है, इधर यहाँ पर। थोड़ा टाइम लगेगा भाई, पर आपको ऐसा करना पड़ेगा। तो भाई लोग आपको ऐसा करने पड़ेगा। तो भाई लोग आपको इधर आना, उस जगह पे नहीं जाना था, फिर इस जगह पे आना। इस जगह पे आने के बाद आपको करना ऐसा होगा कि अपना मोबाइल डेटा ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद कब आपको कुछ करना नहीं, सिर्फ भागते रहना है आगे की तरफ। जब आपका मोबाइल डेटा ऑन होगा तो आप इसके अंदर आ जाएंगे। तो देखो मैं इसके अंदर फिट आ चुका हूँ। तो आप यहाँ पर बैठकर किसी को मार सकते हो। एक बात आपको मैं बता देता हूँ, आप इस जगह पर बैठकर कैंपिंग कर सकते हो और छिप सकते हो रैंक मैच में। और इधर बैठकर किसी भी एनिमी को मत किल करना। अगर आप ऐसा करोगे तो एलिमिनेट कर दिए जाओगे। तो मैं आपको लगा कर बता देता हूँ। बाहर निकलने के लिए आपको करना कुछ नहीं, भागना है यहाँ से। तो मिलते हैं भाई लोग नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो के साथ।